अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है आप जहाँ भी रहें खुश व खुर्रम रहें। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अमेजिंग सोल्यूशन लेके आई हूँ, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनको खांसी दमा का मसला है और बहुत सी मेडिसिन यूज़ करने के बाद भी आराम नहीं आया, और वो लोग जिनको गले की ख़राश है, गले में दर्द है, सीने में दर्द है। इन सब अमराज का बहुत ही आसान सा हल, बिना मेहनत किए एक ही दिन में, एक ही रात में आप बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएंगे। उसके लिए आपको करना क्या है, बहुत ही आसान सा नुस्खा। तो ये जानने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो से आप लोग मुस्तफ़ीद हो सकें। जी तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको सबसे पहले चाहिए नीम गर्म पानी 1 कप, और साथ में हम लोग इसमें ऐड करेंगे करशी का बनफशा। बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट हैं इसके, आप ट्राई करें, आप खुद देखेंगे कि हमें सच में लाजवाब सॉल्यूशन मिल गया है। एक कप नीम गर्म पानी में आपने 2 चम्मच करशी बनफशा ऐड करना है और इसको पी लेना है। इसे छोटे बड़े सभी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर इसके टेस्ट की बात की जाए तो इसका टेस्ट मीठा है, कड़वा नहीं है। ये कुदरती जड़ी बूटियों से तैयार करता है। आपने इसको दिन में 2 से 3 बार इस्तेमाल करना है। रात सोने से पहले इसी तरीके से नीम गर्म पानी में आपने 2 चम्मच बनफशा ऐड करके पी लेना है, और ये पीने के बाद आपने कोई चीज़ ना तो खानी है ना पीनी है, ऐसे ही सो जाना है। और इंशाल्लाह आप देखेंगे सुबह उठते ही आप राहत महसूस होगी। ये बहुत ही आजमूदा ट्रीटमेंट है। इसके अलावा एक और नुस्खा भी आपसे शेयर करती चलूँ। आपको चाहिए मुलट्ठी पाउडर आधा चम्मच, इलायची पाउडर आधा चम्मच, 1 चम्मच शहद में मिलाकर रख लीजिए और थोड़ा थोड़ा करके खाते रहिए। और इसके अलावा आपने ठंडे पानी से परहेज़ करना है। इंशाल्लाह आपको बहुत जल्द राहत महसूस होगी। और वैसे भी कोरोना डेज चल रहे हैं तो उसके लिए नीम गर्म पानी तो बहुत अहम चीज़ है, तो आप ठंडे पानी से जितना हो सके परहेज़ करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।